Good morning, students. How are you? Fine. Today we will read your English book of class KG. आज हम क्या पढ़ रहे हैं? आपकी KG क्लास की जो इंग्लिश की बुक है My First Stride। ये देखिए ये बुक है आपकी My First Stride। ये पढ़ रहे हैं। इसमें पढ़ेंगे हम आज चैप्टर 7 साउंड ऑफ वोवल यू साउंड वर्ड ये पढ़ेंगे। अब इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ। देखिए आप लोग हम क्या पढ़ रहे हैं वोवल्स। तो वोवल्स कौन कौन से होते हैं? कौन कौन से होते हैं वोवल्स? ए ई आई ओ एंड यू। ये क्या है आपकी वोवल्स। ये बताया था मैंने। वोवल्स हिंदी में भी क्या बोलते हैं? स्वर। क्या बोलते हैं? स्वर। स्वर कौन कौन से होते हैं? आ ई ऊ ए आई ओ औ अंग अ। ये क्या होते हैं? स्वर। क्या होते हैं? स्वर। और कॉन्सोनेंट्स? कॉन्सोनेंट कौन कौन से हैं? बी सी डी एफ जी एच जे के एल एम एन पी क्यू आर एस टी वी डब्ल्यू एक्स वाई एंड जेड। ये क्या है आपके कॉन्सोनेंट्स। हिंदी में कौन से होते हैं? ये मैंने आपको बता दिया है। तो कौन से लगे बता दो बस। क ख ग घ अण च छ ज ज अण ठ ठ ड ढण थ थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श श श ह य र ल व। क्षेत्रे अग्नि। ये है आपके कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट को भी क्या बोलते हैं? व्यंजन। तो हमने कॉन्सोनेंट्स का तो पढ़ते नहीं है, साउंड्स में नहीं आते हैं। और वोवल्स है तो कौन कौन से? ए ई आई ओ यू। इसमें से हमने कौन कौन से पढ़ लिए? ए भी कर लिया, ई भी कर लिया, आई भी कर लिया, ओ भी कर लिया। आज हम कौन सा कर रहे हैं? यू। कौन सा कर रहे हैं? यू साउंड वर्ड। क्या पढ़ेंगे हम आज? यू साउंड वर्ड। क्या पढ़ेंगे? यू साउंड वर्ड। इसमें हमने पहले क्या क्या पढ़ लिए? हमने पढ़ लिए ए ई आई ओ। आज हम पढ़ेंगे यू साउंड वर्ड। ओके तो देखिए यू साउंड वर्ड में देखिए BUS bus, GUN gun, SUN sun, MUG mug, JUG jug। आपके कोर्स में कितने कितने मैंने डिस्कस कर लिया आपको बताइए।
फाइव फाइव। तो ये है आपकी फाइव। बी यू एस बस। बस में आप जानते हैं क्या होता है? बस में बस होते हैं जिसमें हम चलते हैं। जी यू एन गन। गन में होता है बंदूक। क्या होता है गन में? बंदूक। इसके बाद में एस यू एन सन। सन में सूरज। एम यू जी मग। मग में नहाने का जो मग्गा होता है उसको बोलते हैं। जे यू जी जग। पानी पीने का जग होता है उसे बोलते हैं। तो ये क्या क्या है? फाइव बोलिए। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। फिर बोलिए। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। ये है हमारे यू साउंड वर्ड। क्या पढ़ रहे हैं हम आज? यू साउंड वर्ड। कौन से साउंड वर्ड? यू साउंड वर्ड। साउंड्स ऑफ वॉवल्स ई। क्या पढ़ रहे हैं? साउंड ऑफ वॉवल्स ई। यू। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। फिर बोलिए। बी यू एस बस। जी यू एन गन। एस यू एन सन। एम यू जी मग। जे यू जी जग। अब है आपकी बुक में दिए हुए हैं वो बता देती हूँ मैं आपको। ये है बी यू एन वन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। फिर है सी यू टी काट। एच यू टी हार्ट। एन यू टी नाट। आर यू टी रट। इसके बाद में है बी यू जी बाग। जे यू जी जग। एम यू जी माँ। आर यू जी राग। एच यू एम पी हम। जे यू एम पी जाम। डी यू एम पी डम। पी यू एम पी पम। ये है आपके यू साउंड वर्ड। क्या है ये? यू साउंड वर्ड। बोलिए मेरे साथ। बी यू एन वन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। बी यू एन वन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। फिर है सी यू टी कट। एच यू टी हट। एन यू टी नट। आर यू टी नट। सी यू टी कट। एच यू टी हट। एन यू टी नट। आर यू टी नट। इसके बाद में है बी यू जी बाग। जे यू जी जग। एम यू जी मग। आर यू जी मग। बी यू जी बाग। जे यू जी जग। एम यू जी मग। आर यू जी मग। इसके बाद में एच यू एम पी हम। जे यू एम पी जम। डी यू एम पी डम। पी यू एम पी पम। एच यू पी हम। जे यू एम पी जम। डी यू एम पी डम। पी यू एम पी पम। फिर से बोलिए। बी यू एन बन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। बी यू एन वन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। सी यू टी काट। एच यू टी हट। एन यू टी नट। आर यू टी नट। सी यू टी काट। एच यू टी हट। एन यू टी नट। आर यू टी नट। बी यू जी बाग। जे यू जी जग। एन यू जी मग। आर यू जी मग। बे यू जी बाग। जे यू जी जग। एम यू जी मग। आर यू जी रग। एच यू एम पी हम। जे यू एम पी जम। डी यू एम पी डम। पी यू एम पी पम। एच यू एम पी हम। जे यू एम पी जम। डी यू एम पी डम। पी यू एम पी पम। फिर से बोलिए। बी यू एन बन। जी यू एन गन। आर यू एन रन। एस यू एन सन। सी यू टी कट। एच यू टी हट। एन यू टी नट। आर यू टी नट। बी यू जी बग। जे यू जी जग। एम यू जी मग। आर यू जी रग।
HUM पिहाम, JUM पिजाम, DUM पिडम, PUM पिपम। ये हो गए जो आपकी बुक में दिए गए हैं लर्न एंड से अलाउड। अब इसके बाद में 5 जो आपको लर्न करने हैं वो हैं BUS बास, GUN गन, SUN सन, MU झिमक, JU झिझक। BUS बास, GUN गन, SUN सन, MU झिमक, JU झिझक। ये हुआ आज हमने क्या पढ़ा? ओ साउंड वर्ड, यू साउंड वर्ड। क्या पढ़ा हमने? यू साउंड वर्ड। अब एग्जाम्पल कीजिए। रीड यू साउंड वर्ड इन योर रीडिंग बुक। आपकी जो रीडिंग बुक है उसमें आपके यू साउंड वर्ड दिए गए हैं पेज नंबर 30 पर, वो आपको रीड करने हैं। ओके, कल हम इसके जो 1 to 2 है वर्कआउट वो करेंगे। इसके साथ बाय, सी यू।